हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं ज़्यादा देर में टाइम नहीं लूँगा आप लोगों का, क्योंकि मुझे एक आप लोगों को वीडियो दिखानी है। यार देखो, आप लोग देख रहे हो बहुत सारी बारिशों में बलूचिस्तान तबाह और बर्बाद हो गया है। वहाँ के लोग मर रहे हैं, चीख रहे हैं, बुला रहे हैं, लेकिन कोई भी उनके लिए हुकूमत का अभी तक कोई भी पैगाम नहीं आया मदद के लिए। वो बेचारे अपनी मदद खुद कर रहे हैं। यार पानी की ऐसी आफत आ गई है, कौन उनसे लड़े, खुद भी मदद नहीं कर सकते वो। इसलिए मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लाया हूँ, वो देखिए। अगर मेरे चैनल पर नए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी लगा दीजिए। मेरे हर एक आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। ये वाली वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखो कैसे जानवर मर रहे हैं, लोग मर रहे हैं, यार हर चीज़ तबाह हो गई उन लोगों की। चलो देखते हैं। मेरे तन पर से कचरा अंधेरा तेरी जान